आपने कभी सोचा है आखिर छींक क्यों आती है? असल में ये आपके शरीर का एक सिक्योरिटी अलार्म है। जब आपकी नाक में धूल, परागकण, धुआं जैसा कोई भी अनचाही चीज़ घुस जाती है, तो आपका दिमाग तुरंत कमांड देता है, छींक मारो। ये आदेश आपकी नाक और फेफड़ों की मांसपेशियों को एक साथ एक्टिव कर देता है और सिर्फ 1 सेकंड में हवा 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकलती है। मतलब एक मिनी तूफान जो आपकी नाक को पूरी तरह साफ कर देता है। यदि वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करके बताओ कि लड़के और लड़कियों में से ज़्यादा जोर से कौन सीखता है।